हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi A4 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, किसी भी चीज़ का आपको साउंड सुना नहीं दे रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि गाइस आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। एंड यहाँ से आप वॉल्यूम्स को फुल कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे है या नहीं। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप हटा दीजिएगा। एंड इसके बाद आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड अभी तक जो भी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही थी वह सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।